ਇੱਥੇ ਪੰਗਾ ਲੈ ਲਿਆ ਸਮ੍ਰਿੱਧੀ ਹਾਈਵੇ ਲੈ ਕੇ ਕਿੰਨਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹਜੇ ਜਾ ਸਮ੍ਰਿੱਧੀ ਹਾਈਵੇ ਮੁੱਕਣ ਜੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਔਖਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹਜੇ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਫਰੈਂਡਸ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਸਟ ਡਾਕਟਰ ਗੁਰਸ਼ੇਰ ਡਾਕਟਰ ਗੁਰਸ਼ੇਰ ਬਲੌਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਆਪਾਂ ਲਾਸਟ ਲੈਂਡ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਟ੍ਰਿਪ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਆਪਣਾ ਹੈਗਾ ਡੇ 3 ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਸਿਉਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪਾਂ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ ਨਾਗਪੁਰ ਦੇ ਨੀਅਰ ਪੈਂਚ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਕ ਪਰ ਆਪਾਂ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਸਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਲੇਟ ਹੋ ਗਏ ਸੀਗੇ ਆਪਾਂ ਸਟੇ ਕੀਤਾ ਸੀ ਗ੍ਰੈਂਡ ਰਜਵਾੜਾ ਜੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਹੋਟਲ ਹੈ NH 44 ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅੱਜ ਦਾ ਜੋ ਆਪਣਾ ਆਈਟਨਰੀ ਰਹੇਗੀ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਸਮ੍ਰਿੱਧੀ ਹਾਈਵੇ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਸੋਹਣਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਬਣਿਆ ਆਪਣਾ ਜੁਆਇਨ ਕਰਦਾ ਨਾਗਪੁਰ ਟੂ ਬੰਬੇ ਨੂੰ ਉਸ ਨੂੰ ਕੈਚ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਆਪਾਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਆਉਂਦਾ ਨਾਗਨਾਥ ਜੋ ਕਿ ਟੈਂਪਲ ਹੈ ਦੈਨ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਹਜੂਰ ਸਾਹਿਬ ਨੰਦੇੜ ਪਹੁੰਚਾਂਗੇ ਅੱਜ ਦਾ ਜੋ ਇਹ ਸਾਰਾ ਪਲਾਨ ਰਹੇਗਾ ਔਰ ਰਾਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਂਚ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਕ ਦੀ ਜੋ ਕੋਰੀਡੋਰ ਹੈ ਇੱਕ ਉਹ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਔਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਜੋ ਵੀ ਹੋਰ ਹੋਏਗਾ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਔਰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਔਰ ਹਜੇ ਬ੍ਰੇਕਫਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਮਿੰਟ ਪਏ ਸੀ 7:40 ਹੋ ਗਏ ਔਰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਸਟੇ ਕੀਤਾ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਹੈ ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋ ਐਂਬੀਅੰਸ ਦੇਖ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਬੁੱਕ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੋ ਆਓ ਹੁਣ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬ੍ਰੇਕਫਾਸਟ ਆ ਜਾਓ ਛੋਲਾ ਭਟੂਰਾ ਸਾਂਬਰ ਉਤਪਮ ਬ੍ਰੈਡ ਬਟਰ ਜੈਮ ਭਟੂਰਾ ਭਟੂਰਾ ਹੈ ਆਲੂ ਪਰਾਂਠਾ ਆਲੂ ਪਰਾਂਠਾ ਔਰ ਇਹ ਨਾਰੀਅਲ ਚਟਨੀ ਸਰ ਨਾਰੀਅਲ ਚਟਨੀ ਇਹ ਸੌਸ ਨਿਮਕ ਨਮਕ ਨਮਕ ये कार्ड है सर कार्ड है और ये संतरा संतरा केला हॉट मिल्क हॉट मिल्क कॉर्नफ्लेक्स कॉर्नफ्लेक्स फिनिश हाँ डन चलो हम करते हैं ब्रेकफास्ट ये सीगा अपना ग्रैंड रजवाड़ा जिथे आप स्टे किया हूँ आप चले हैं ब्रेकफास्ट बहुत स्वाद सीगा गड्डी रेडी है बिल्कुल नीट एंड क्लीन नाउ वी स्टार्ट आवर जर्नी टूवर्ड्स हजूर साहिब आप चल पे 8:30 चलो हूँ आप स्टार्ट करते हैं अपनी जर्नी बोले ਇਸ ਟਾਈਮ ਆਪਾਂ ਪੈਂਚ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਕ ਦੇ ਕੋਰੀਡੋਰ ਜਿੱਥੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਕੋਰੀਡੋਰ ਹੈ ਜੋ ਕਿ 37 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਲੰਬਾ ਸਟ੍ਰੈਚ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਸਾਰਾ ਹੀ ਐਲੀਵੇਟਡ ਹੈ ਇਸ ਦੀ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਹਿਸਟਰੀ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਗੇਟ ਦਿਖਾ ਦਾਂ ਇਹ ਰੋਖੜ ਗੇਟ ਹੈ ਮੇਨ ਗੇਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪੈਂਚ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਕ ਦਾ ਇਹ ਮੇਨ ਗੇਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੇਨ ਗੇਟ ਅੱਗੇ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ ਦੱਸਣ ਲੱਗਿਆ 2009 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਟ੍ਰੈਚ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਸੀ NHAI ਨੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਅਥਾਰਟੀ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਹਾਈਵੇ ਅਥਾਰਟੀ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਇੱਕ ਟੈਂਡਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਿਉਨੀ ਤੋਂ ਨਾਗਪੁਰ ਤੱਕ ਇਹ ਰੋਡ ਬਣੇਗਾ 2009 ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਡ ਬਣਨਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋਇਆ 2015 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬਲੌਕ ਕਰਤਾ ਸੀਗਾ ਡਿਊ ਟੂ ਐਨੀਮਲ ਐਕਟਿਵਿਸਟ ਐਨੀਮਲ ਲਵਰਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਐਨੀਮਲ ਜੋ ਪੈਂਚ ਦੀ ਹੈ ਡਿਸਟਰਬ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ 2015 ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਅਥਾਰਟੀ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਕੰਮ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨਾ ਪੈਂਚ ਦਾ ਏਰੀਆ ਹੈ 37 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਇਹ ਸਟ੍ਰੈਚ ਐਲੀਵੇਟਡ ਕਰਕੇ ਬਣਾਇਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵਰਲਡ ਦਾ ਲੌਂਗੈਸਟ ਐਨੀਮਲ ਅੰਡਰਪਾਸ ਹੈ 750 ਮੀਟਰ ਔਰ ਟੋਟਲ 9 ਅੰਡਰਪਾਸਿਸ ਨੇ ਔਰ ਇੱਥੇ ਅਰਾਊਂਡ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਗਰਸ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੇਪਰਡਸ ਨੇ ਕਾਫੀ ਕੁਛ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਹੋਏਗਾ ਬਟ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਕੀ ਕੁਛ ਹੈ ਬਟ ਇੰਨਾ ਪਤਾ ਵੀ ਐਨੀਮਲ ਲਾਈਫ ਡਿਸਟਰਬ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਔਰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਵਾ ਸਾਊਂਡ ਪਰੂਫ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨੀਚੇ ਐਨੀਮਲਸ ਕ੍ਰੋਸ ਕਰਦੇ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਔਰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਵਰਡ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਵੀ ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਵਾ ਬਿਲਕੁਲ ਨੀਟ ਐਂਡ ਕਲੀਨ ਹੈ ਇਹ ਜਾਨੀ ਕਿ ਐਨੀਮਲਸ ਦੀ ਔਰ ਆਪਣੇ ਹਿਊਮਨਸ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਿੱਤ ਸੀਗੀ ਇਹ ਕੋਰੀਡੋਰ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪੈਂਚ ਕੋਰੀਡੋਰ
बेंच नैशनल पार्क बारे एक गल दसना भुल गई सी, जिहड़ी ये कोरीडोर आ 2019 दे विच कंप्लीट हो गया सीगा, 4 ईयर्स लगे इहनू एलीवेटड 37 किलोमीटर जिहड़ा स्ट्रैच आ उहनू बनाउण दी खातर 4 ईयर्स दे विच ओह कंप्लीट हो गया सी 2019 दे विच। और अज दी डेस्टिनेशन अपनी रह गई 417 किलोमीटर। जसप्रीत ठीक हो? हाँ जी बापा जी, तुसीं ठीक हो? वेरी नाइस। हाँ जी, आप एंटर हो गए हूँ महाराष्ट्र के विच, और पिछे आप MP छड्या है, हूँ आप नागपुर तो आउटर रिंग रोड लैके आप हूँ पहुँचांगे समृद्धि हाईवे। इस टाइम सब तो पहला तुसी ग्लिम्पसिस देखे जो आप NH 44 नू छड के समृद्धि हाईवे नू आप फड़िया, और पहला आप पीती चाह खुद बनाई, क्योंकि आप चाह जो बनाने और इन्हों का थोड़ा जहा फर्क हों, आप थोड़ी पक्की चाह पसंद आ, और आप चाह खुद बना के पी के हूँ मैं थोड़ा गल दसन लग्या इनफॉर्मेशन की। इनफॉर्मेशन की है, ये जो मेरे पिछे तुसी देख रहे हो ये है हिंदू हृदय सम्राट बाल ठाकरे महासमृद्धि एक्सप्रैस वे, जिहड़ा कि नागपुर नू महाराष्ट्र नागपुर नू बॉम्बे दे नाल जोड़दा, 701 किलोमीटर दी स्ट्रेंथ है, और ये प्रॉपर 3 पार्ट दे विच डिवाइड है, नागपुर टू शिरडी, शिरडी टू इगतपुरी, इगतपुरी टू बॉम्बे, और ये सारा कंप्लीट बन के मोस्टली तैयार हो गया, थोड़ा स्ट्रैच रहिंदा बॉम्बे टू इगतपुरी वाला। आपां इही रूट लै के आपां जा रहे हां औंडा नागनाथ, पहलां आपां उह मंदिर जावांगे जिथे भगत नामदेव जी दा टैंपल है और जिथे वो मंदिर घुमाया सीगा उस जगह पर, उस तो बाद आपां हजूर साहब चलांगे, और ये जिहड़ा इसकी स्पीड लिमिट 120 है, और इस ते बहुत ज़्यादा ध्यान नाल चलन वाला, सारा सीमेंटेड रोड है, ये बहुत जल्दी टायर फट भी जाता है, और इस ते आपां हुण चलन लगे हाँ, सो चलीए नैक्सट पार्ट वल। बहुत सोहना, बहुत वड्डा हाईवे है, देखो इतों तो लैके मतलब जिवें आपां इदां कवर करिए हाफ किलोमीटर आए कवर लैके चल रहे, और ये 6 लेन है, इनू 8 लेन तक एक्सपेंड भी किया जा सकता है। एक होर सब तो सोहनी सीएट टायर वालों, इतने फ्री पेंचर, फ्री एयर, बिल्कुल फ्री है, कोई चार्जेस नहीं है, इतने ऑप्शन ने यह, तुम बिल्कुल टायर नाइट्रोजन लेनी या नॉर्मल, और ये इतने फिल करके अगे चल सकते हो, और बिल्कुल फ्री है, ये बहुत वड्डा इनिशिएटिव है भी तुम बिल्कुल टायर की जो हवा बिल्कुल फ्री, और पेंचर तक फ्री ने, यह बहुत वड्डी गल है। अपनी कार इतनी खड़ी है क्योंकि सेंटर से रुकना अलाउड नहीं है, और ये अपनी कार चलते हैं नेक्स्ट है ना, डॉक्टर गुरशेर ब्लॉग। हाँ थैंक यू, फोटो आएगा आपका, बाय। किवें है जसप्रीत, स्टेबिलिटी किवें है? बहुत वधिया सर, बहुत ही वधिया स्टेबिलिटी, देखो तुसीं ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ 6 ਲੇਨ ਹੈ, ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਐਕਸਪੈਂਡ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਇਨ ਫਿਊਚਰ 8 ਲਈ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਹਾਈਵੇ ਆ, ਸਟੇਬਿਲਟੀ ਪੂਰੀ ਵਧੀਆ, ਸਪੀਡ ਆਪਾਂ ਕਰੂਜ਼ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਐਟ 90 ਤੇ, 90 ਦੀ ਸਪੀਡ 'ਤੇ ਕਰੂਜ਼ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਔਰ ਰੋਡਸ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ, ਵਾਓ ਮਜ਼ਾ ਆ ਰਿਹਾ ਚਲਾਉਣ ਦਾ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਆਨੰਦ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਲਓ ਆਨੰਦ। ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣੇ ਹਾਈਵੇ ਆ ਨਾ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਟ੍ਰੇਟ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਘਾਟਸ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨਾ, ਘਾਟਸ ਮੀਨਸ ਜਿਵੇਂ ਹਿਲਸ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਟਤਾ ਵਿਚਾ ਲਿਓ, ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਪਲੇਨ ਰੱਖਿਆ ਪਲੇਨ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਇਹ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਇਹ ਵਾਲਾ ਘਾਟਸ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਕੱਟ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਸਟ੍ਰੇਟ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਟ੍ਰੇਟ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਪਰ ਚੜੋਗੇ ਫਿਰ ਨੀਚੇ ਉਤਰੋਗੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਟ੍ਰੇਟ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਡਰਾਈਵ ਹੈ ਉਹ ਸਮੂਥ ਰਹੇਗੀ, ਇਹ ਆ ਸਮ੍ਰਿੱਧੀ ਮਹਾਮਾਰਗ। ਦੇਖੋ ਇੱਥੋਂ ਪਿਕਚਰ ਪੂਰੀ ਕਲੀਅਰ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਜ਼ੂਮ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ 3x, ਇਸ ਸਾਈਡ ਮਾਊਂਟੇਨ ਔਰ ਉਸ ਸਾਈਡ, ਕੱਟ ਕੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਟ੍ਰੇਟ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਆ।
एक होर बहुत वधिया गल जिवें पेंच दे विच अंडर बायपास सीगे ना वाइल्ड लाइफ लई, इधर ओवरपास ने वाइल्ड ओवरपास, देखो मतलब एनीमल लाइफ डिस्टर्ब ना होवे, एनीमल्स ते और ह्यूमन नाल कोई मतलब प्रॉब्लम ना आवे तो उपर दी क्रॉस कर सकते हैं, इधर उधर जा सकते हैं। बहुत वड्डी गल है, आप एनीमल्स का ध्यान रखा गया है। टायरां ते पानी मार रहे हैं, समृद्धि हाईवे बिल्कुल ही स्ट्रेट 200 किलोमीटर आप चलना है, और टायर गर्म काफ़ी ज़्यादा है भाई। गर्म हाँ वाकई गर्म है। ਕਿੱਥੇ ਪੰਗਾ ਲੈ ਲਿਆ ਸਮ੍ਰਿੱਧੀ ਹਾਈਵੇ ਲੈ ਕੇ, ਕਿੰਨਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹਜੇ ਜਸਪ੍ਰੀਤ? 30 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਹੋਰ ਹਜੇ ਸਮ੍ਰਿੱਧੀ ਹਾਈਵੇ ਮੁੱਕਣ ਜੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਔਖਾ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਹਜੇ 32 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਪਿਆ ਵਾ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਟਰਨ ਲੈਣਾ NH 161 ਆਉਂਦਾ ਤਰਫ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਜਾਣਾ। टाइम 2:00 दोपहर के आप चले सके नागपुर तो, इतने तक आप लगे 2 घंटे, आप पहुँच गए अकोला। 200 किलोमीटर आप ट्रैवल किया, रास्ते दे विच कुछ नहीं सी, ना कोई पेट्रोल पंप सी, ना कोई रेस्टोरेंट सीगा, आप बिल्कुल स्ट्रेट चलते रहे। इतों बॉम्बे रह जाता 550 किलोमीटर। हुण आप जाना वा आंदा नूं, आप इतों आप समृद्धि हाईवे वाई कर देना है, और ये बिल्कुल स्ट्रेट है। इतने स्पीड लिमिट सी 120 जिवें आप पहला भी दस्सिया, बट रास्ते दे विच कोई रेस्टोरेंट सीगा, नो फूड, अपना फूड पहला पैक कराओ, नो पेट्रोल नो डीजल। इस करके जो भी तुसी आना इस तक इस हाईवे ते ध्यान रखना। 200 किलोमीटर आप स्ट्रैच कवर किया फ्रॉम नागपुर टू अकोला, हूँ आप इतों लैफ्ट टर्न ला रहे हैं, और हम आप दसांगे साडा किन्ना टोल लग्या इस 200 किलोमीटर लई। वीडियो दे विच फ्रूट्स बहुत अच्छे थे। ओके बाय, थैंक यू। फ्रूट्स ले आप बहुत ज्यादा टेस्टी टेस्टी नहीं, फ्रूट तो टेस्टी ही होंगे भाई। कितने गई मौसमियाँ? बहुत घट पैसे ले। समृद्धि हाईवे ते साडा टोटल जिहड़ा टोल बनिया सीगा दैट इज 370 रुपीज। हुण आपां अगे चल रहे हैं, फ्रूट्स ले सी, फ्रूट्स खावांगे और आउंदा पहुंचांगे आपां। 86 किलोमीटर रह गया आउंदा। टाइम हो गए 4:30 और आपां हुण आउंदा पहुंचे हैं बिल्कुल राइट टाइम ते। 4:30 हुई पहला कहा सीगा अपना ETA, और हुण आपां चलांगे मंदिर के दर्शन कर। मेन एंट्रेंस काफ़ी लेट हो गए, आप औंडा नागनाथ ज्योतिर्लिंग टैंपल दे इस टाइम खड़े हैं, और साढ़े नाल इतों के गाइड ने जिहड़े कि आपां नूं इसकी हिस्टरी वैसे मैं पता, बट मैं यही नहीं चाहता भी थोनों इमप्रॉपर गाइडेंस मिले, थोनों प्रॉपर गाइडेंस मिले, और तुसीं सानूं दसो इस टैंपल की हिस्टरी है, सारा कुछ जो भी है सानू डिटेल च साडे तुसी व्यूअर्स नू दसो। ये देखो ये जो मंदिर है, ये मंदिर 5500 साल पुराना मंदिर है, और ये मंदिर है कौरव पांडव दे जमाने का। जब कौरव पांडव का जो युद्ध हुआ था तो जुए में पांडव अपना हार गए थे। जब पांडव हारने के बाद पांडव को 12 साल का वनवास और 1 साल का जो आज्ञाशास हुआ था, तो उस समय वनवास में पांडव यहाँ पे आए थे, तो पांडव के साथ बहुत सारी गायें थी, तो उसमें की एक गाय काली कपिला बोल के कामधनु, जो अपना जो शाम का समय हो गया तो गाय 4 बजे इस तालाब के अंदर जाकर अपना जो जल दूध है वो जल दूध छोड़ के अभिषेक पूजा करके निकल जाती थी। तो ऐसे रात के दिन ये विदिष्ट धर्मराज गैया का दूध निकालते, लेकिन ये काली कपिला नाम की गैया दूध नहीं देती, तो भीम जी को उसके पीछे भेजा। जैसे गाय ने चारा खाई पानी पिया और एक तालाब के अंदर छलंग लगा दी, जैसे भीम जी ने लगाई, जब भीम जी के जो आंखें थे तो आंखें दिपने लगे, तो श्री कृष्ण भगवान बोले कि आप चारी दिशा तोड़ डालो। इसलिए उन्होंने पूरब में पश्चिम में दक्षिण में और उत्तर में चार दिशाओं में गदा मारकर ये जल ये पानी हटवाने के बाद ये मेन शिवलिंग ऊपर आ गया। जितना अपना सूरज को तेज होता है, सूरज से 10 गुना ज्यादा तेज वो ज्योतिर्लिंग होता है। रात और दिन को समझ में नहीं आ रहा था, तो रात और दिन करने के लिए इससे पहले का ज्योतिर्लिंग आता है 7वें नंबर का तमिलनाडु राज्य में रामेश्वर, वहां से रेत लाके ये ज्योतिर्लिंग की स्थापना करो। बाद में ज्योतिर्लिंग की स्थापना विदिष्ट धर्मराज ने की है, और उसके बाद में विश्व संसो 1270 में यानी 750 साल पहले जब भगत नामदेव जी एक महाराष्ट्र में एक संत हो गए, संत नामदेव, यहाँ से 350 किलोमीटर पंडरपुर गांव आता है, तो बाबा नामदेव जी थे पंडरपुर से लंगे पैर, पैर में जूते वगैरह कुछ भी नहीं थे, तो लंगे पैर यहाँ पर पैदल गुरु करने के लिए आए थे। तो मंदिर के चढ़ने वाले पास से यानी पूर्व वाले पास से बैठ के अपना गुरु कीर्तन जानकारी साखी सुना रहे थे।
जो उस समय जो वहाँ के जो पुरातन के जो लोग थे उन्होंने बाबा नामदेव जी को बोले जो भी जो अपना जो कीर्तन भजन है वो चढ़दे वाले पास से उतो और उतरदे वाले पास से आके करो। तो नामदेव जी बोले ठीक है, मैं कितने भी जाऊंगा भगवान मुझे दर्शन देना हो तो भगवान मुझे कितने भी आके दर्शन देगा। इसलिए बाबा नामदेव जी ने उतरदे वाले पास से बैठ के गुरु कीर्तन जानकारी साखी सुनाई थी। तो भगत नामदेव जी की हर ग्रंथ में कहावत लिखी है, लेकिन गुरु ग्रंथ साहब में ये शब्द है, दूध कटोरे गड़वे पानी नामदेव कपला दो दहामी दूध पियो मेरे गोविंद रायो नहीं तो घर को बाप रिसायो सोन कटोरी अमृत भरी लेना है मेरा आगे धरी दूध पिया है नामे हर का दर्शन पाया हसद खेले तो तेरे देवरे आया भगत करत नवा पगड़े उठाया हिनड़ी जात मेरी जातम राया सीपे के जन्म काहे को आया ले कमली चलो पलटाए देवरे पाछे बैठा जाए जो जो नामा हर गुण उचरे भगत जना को देहरा फिरे। इन्ना बड़ा ये 100 फीट के ऊंचाई दा मंदिर बाबे ने पूरब से पश्चिम दिशा कर दिया तो आप भी आपे जैसे बंदे ने विश्वास नहीं आएगा इन्ना बड़ा फतरदा मंदिर घूमेगा कैसे। मंदिर घूमने दे दो वजह, पहली वजह सर्वर रहता है हिंदुस्तान में शिवजी दे 12 मंदिर है जैसे अपने गुरुद्वारे है हर मंदिर के गुरुद्वारे दे सर्व साम्य होता है अपन हाथ पैर धो के मठा टेकने के लिए अंदर जाते है वैसे इतने भी मंदिर दे मूरे चाहिए साम्य चाहिए लेकिन ये मंदिर घूम गए इसलिए सर्वर मंदिर दे पीछे। इसकी दूसरी वजह कि मंदिर में थल्ले नी नहीं है फाउंडेशन है बिगड़ नहीं था मंदिर है जैसा बंदा खड़ा है वैसा मंदिर खड़ा है जिन्ना चिट्टा जो व्हाइट कलर है वो जो मुगल बादशाह मुसलमान उसने डैमेज किया था तोड़ दिया था जो बाद में जो इंदौर के महारानी है अल्लाबाई होलकर उसने नया बनाया है। और यहाँ का दर्शन होने के बाद भगत नामदेव जी बोले कहाँ पे प्रसाद हो तो लंगर बोल के चक्के निकल पड़ेंगे तो भगत नामदेव जी के इतने कहाँ पे कुछ दिखा नहीं गया तो दूसरे पास से चक्की है पुरातन में चक्की नु बकीनू बैल लगा के डंगर लगा के क्रास लगा के पीस के खाते थे तो डंगर नु पीसे नहीं गया संगत ज्यादा बढ़ने लगी संगत भूखी गई तो नामदेव जी ने परमात्मा का नाम लिया विट्ठल भगवान का जिन्हें बाबे ने 72 बार दर्शन दिया है उनका नाम है विट्ठल भगवान। विट्ठल विट्ठल कह के चक्की पे हाथ रखा तो हाथ रखी चक्की 3.5 दिन ऑटोमेटिक चलने लगी। तो उसी समय से माना जाता है क्योंकि वो चक्की नु चलाने से मनोकामना पूरी होती है हुजूर साहब की जो यात्रा है वो सफल होती है। तो फिर भगत नामदेव जी यहाँ से निकल गए जितने गुरदासपुर जिले में गुमान पिंड जो गाँव आता है फिर बाबा नामदेव जी ज्योति जो वही पे समा ऐसा ऐतिहासिक कहानी ऐसी वाही गुरु जी का खालसा वाही गुरु जी की फतेह। यानी कि मेन गल है जो टेम्पल है इसकी नींव नहीं हैगी बिल्कुल ऊपर जिवें आपां खड़े हां इदां ही है और ये मंदिर की जिहड़ी वैसे थोड़ा शायद फास्ट बोल गए होंगे पर तुसीं ध्यान नाल सुनोगे तो तुहानूं समझ आएगा वी ये मंदिर घुमया होया पहला ये मंदिर दा जो फेस सीगा उस साइड सीगा हां पूरब दिशा में उस साइड सीगा और जदों पूरब की ओर भगत नामदेव जी नु इथे कीर्तन करन आए सीगे ओ तो उनको धक्का बुक्की देके बाबा जी को पीछे कर दिता गया। करने के बाद बाबा जी ने इथे बैठ के कीर्तन किया तो शिव जी को नामदेव जी का कीर्तन सुनने के लिए सेम अपना मुंह ही घुमाना ओके और पूरे ऑल इंडिया ची पूरे वर्ल्ड ची ऐसा एक ही मंदिर है कि ये मंदिर घुमा हुआ है बोल के ऐसा दूसरा मंदिर कौन सा नहीं। ओके इथे टोटल कितने अपने ऑल इंडिया में 12 है 12 है जो शिवलिंग है शिवलिंग है ओके और ये 8वें नंबर पे आता है इसे नागेशम दारुका वने कहा जाता है ओके महाराष्ट्र में 5 है उसमें का इसका पहला नंबर आता है औंढा नागनाथ जो ऑल इंडिया में जो 12 है उसमें का 8वां नंबर आता है 8वां नंबर और जो एक रामेश्वरम में तमिलनाडु में 7वें नंबर का आता है ओके आप उठे भी जाना वहाँ चलो ठीक है थैंक यू तुसी वाहेगुरु जी खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। हुण आपां अंदर मोबाइल अलाउड नहीं है ना नहीं है ओके अंदर मोबाइल अलाउड नहीं है बट इस तो बाद आपां दर्शन करके थोनू चक्की तुसी दिखाओगे सानू है ना जो चक्की भगत नामदेव जी ने जिहड़ी 3 दिन 3.5 दिन चलदी रही उम्मीद करदा थोनू ये तुसी ध्यान नाल सुनोगे तां समझ आएगा थोड़ा स्टोरी लंबी सी तां करके फिर भी शॉर्टकट दसण दी कोशिश करी तुहाडा बहुत बहुत थैंक्स वाहेगुरु। अभी आपा सारी संगत ने मंदिर दे दर्शन कर लिए मंदिर दे दर्शन होने के बाद ये इतने चक्की आएगी ये चक्की है 1100 साल पुरानी ते बाबे ने इसमें से आटा निकाल के साधु संत लाखों बंदे नु लंगर खिलाया था तो उसी समय से माना जाता है कि इसको चलाने से मनोकामना पूरी होती है और जो अपनी जो यात्रा है सफल हो जाती है। इसको कैसे ऐसे चलेगी चलो अगेन
गिफ्ट देता इत सेम जिथे चक्की है उस जगह पर इन्होंने लेके आए थे डैडी तुम्बा मेन तो तुम्बा से ठीक है ये तुम्बा ना तुम्बा लेके आए ठीक है ठीक वाहगुरु जी और ये चक्की और ये बाबा जी होंडा तो चल के ना आप आ गए थे पुच्चो साहब वाले का गुरद्वारा साहब है डेरा रूमी पुच्चो बाबा सुखदेव सिंह जी का गुरद्वारा साहब है नानक सर इतने भी 24 घंटे लंगर है जो तुम ओंडा नागनाथ मंदिर आने तो रास्ते दे कोई लंगर की व्यवस्था नहीं सी ता ही बाबा जी ने इतने गुरद्वारा साहब बनाया और संगत जो भी जांदियां ने ओंडा नागनाथ या नरसी नामदेव तो रास्ते दे इतने लंगर छक के जांदियां ने जी आप 8 बज गए आप पहुँच गए हजूर साहब हूँ आप इतने रूम लवेंगे तो अज का आप वीडियो इतने एंड करते हैं उम्मीद करना थोड़ा अज की वीडियो बहुत वधिया लगी होएगी टिल दैन अपना सारे जने ध्यान रखियो चैनल के नवे तो चैनल सबसक्राइब करो पुराने तो चैनल वीडियो में लाइक करो थोड़ा सारे का बहुत बहुत थैंक्स टिल दैन टेक केयर बाय बाय मिलते हैं कल नवी वीडियो नाल बाय।